अमृतसर में दशहरा मेले में जुटी भीड़ पर दौड़ी ट्रेन ने 5 सेकेंड में ही विजय पर्व के उल्लास को मातम में बदल दिया। रेलवे ट्रैक पर खड़े होकर रावण दहन देख रही भीड़ पर ट्रेन चढ़ गई। ट्रेन की रफ्तार इतनी अधिक थी कि लोगों को संभलने का मौका नहीं मिला। जब तक लोग कुछ जान पाते तब तक मौत बंद कर दौड़ी ट्रेन अपने पीछे लाशें बिछाकर चली गई। इसमें कम से कम 61 लोगों की मौत हो गई, जबकि 51 लोग घायल हो गए। मौतों का यह आंकड़ा बढ़ सकता है। हादसा जोड़ा फाटक के निकट हुआ। मौके पर कम से कम 300 लोग मौजूद थे, जो पटरियों के निकट एक मैदान में रावण दहन देख रहे थे। अफसरों ने बताया कि रावण के पुतले में पटाखे फूटने के बाद भीड़ पीछे की तरफ हटी। इसी बीच जालंधर अमृतसर लोकल ट्रेन आ गई और लोगों को रौंदती हुई गुजर गई। इससे ठीक पहले दूसरे ट्रैक से अमृतसर हावड़ा एक्सप्रेस गुजरी थी। उप जिलाधिकारी राजेश शर्मा ने बताया कि 58 शवों को बरामद किया गया है। मरने वालों में बड़ी संख्या में महिलाएं और बच्चे भी शामिल हैं। शवों के कई टुकड़े हो जाने से मृतकों की सही जानकारी जुटाना मुश्किल हो रहा है। घटना के बाद से ही मौके पर चीख पुकार मच गई। बदहवास लोग अपने करीबियों को तलाशने लगे। क्षत विक्षत शव घटना के घंटों बाद भी घटना स्थल पर ही पड़े थे, क्योंकि नाराज लोग प्रशासन को शव हटाने नहीं दे रहे थे। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को नीचे लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को भी जरूर दबा देना, ताकि आपको हर खबर सबसे पहले मोबाइल पर मिलती रहेगी। धन्यवाद।